मेरा नाम विशाल रिडलान है। मैं हैदराबाद में रहता हूँ। ये जो टिनिटस का जो ये मुझे ये प्रॉब्लम हुआ था, ये जनवरी फर्स्ट को 2024 को मुझे हुआ था। मैंने काफ़ी सारी चीज़ें, दवाइयाँ या वगैरह काफ़ी ट्राई किए थे, पर उससे कुछ फ़र्क नहीं हो पा रहा था। अ, और उसके बाद जो है फिर मैंने लास्ट सितंबर से मैं ये जो ट्रीटमेंट है हमारा न्यूरोमॉड्यूलेशन थेरेपी का, ये ले रहा हूँ मैं। और इससे मुझे काफ़ी हद तक का जो है क्वालिटी ऑफ लाइफ, और मुझे ये आराम भी हुआ है। टिनिटस में भी आराम हुआ, क्वालिटी ऑफ लाइफ भी मेरी काफ़ी अच्छी चल रही है।